कितना सुकून देता है ना किसी का ये कहना कि सुनो, मैं कितना भी बिजी रहूं तुम्हारे लिए हमेशा ही फ्री हूं, और तुम्हें मेरी जब भी याद आए तुम मुझे किसी भी वक्त कॉल कर लिया करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं, तुम्हारा हक है। कितने ये खूबसूरत शब्द है जिसके साथ रहने से भी तुम्हें स्वतंत्रता का अनुभव हो, यकीनन वही प्रेम योग्य है। मेरी तुम्हारी। जब मैं बहुत ज्यादा दुखी हो जाती हूँ तो दूसरों का दुख याद करने की कोशिश करती हूँ, और फिर खुद का दुख याद ही नहीं रहता है। मैं भूल जाती हूँ सारी बातें, सारे दुख, और खुद का दुख ही बहुत कम लगने लगता है। जब मैं दूसरों को दुखी देखती हूँ तो ऐसा लगता है कि मेरा दुख उनके आगे बहुत कम है, बहुत छोटा है। मैं यूं ही खामखा ही परेशान हो रही थी, तो अपने दुखी से दुख होना बंद कीजिए। सुनो, मैंने प्रेम किया तुमसे, मगर मुझे मैं ही खूबसूरत लगने लगी मिलके तुझे। ये जो तुमने मुझे नई जिंदगी दी है, इसे मैं क्या समझूं? कर्ज, एहसान या फिर दोस्ती? देखो, तुम्हारे सुकून को कहीं नजर ना लगे, तुम्हारे जज्बातों को कहीं ठेस ना लगे। दिल ढूंढे। इंतजार करना लाजमी था मेरा, वो मुझसे मोहब्बत के दावे जो करता था। अरे आप प्रेम की परिभाषा को गलत मत समझ लेना, क्योंकि जिसके अंदर प्रेम होता है ना, उसको ना ही किसी स्त्री की आवश्यकता होती है और ना ही किसी पुरुष की। प्यार तो वो सागर है जिसमें हर एक भाव समाहित होता है, फिर वो आनंद हो, आत्मा का, संतुष्टि हो, मन की, खुशी हो, किसी को देख भर के मुस्कुरा लेने की। एकमात्र तुम्हारे आने से वो लड़का जो कि जिद्दी, बदतमीज और अड़ियल था, वो तुम्हारे आने से समझदार हो गया, जिम्मेदार हो गया, अपने घर परिवार की परेशानियों को समझने लगा, वक्त पर घर आने लगा, अपनी माँ के काम में हाथ बटाने लगा, अपनी बहन की छोटी छोटी खुशियों का ख्याल रखने लगा, अपने पिता के काम में मदद करने लगा। वो लड़का एकमात्र तुम्हारे आने से समझदार हो गया। हाँ, वो करता था हवाबाजी, अपने दोस्तों के साथ नशे में चूर रहता था, लेकिन तुम्हारे आने के बाद उसे सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा नशा था। वो सब कुछ छोड़ दिया सिर्फ तुम्हारे लिए, एक जिम्मेदार, एक अच्छा इंसान बन गया, क्योंकि तुम उसे वैसा देखना चाहती थी, क्योंकि तुम्हें वो वैसा ही पसंद था, इसलिए उसने खुद को बदल दिया एकमात्र तुम्हारे आने से। नहीं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। चलो तुम ही बता दो ना कि ऐसा क्या करूं कि तुम लौट आओ मेरे पास हमेशा के लिए। हाँ, मैं चली जाऊंगी तुम्हें छोड़कर हमेशा के लिए, पर जाते जाते मुझे तुम सिर्फ इतना बता दो, क्या तुमने मुझसे कभी भी प्यार नहीं किया? अपनी गलती मान लेने वाली लड़कियां ही प्रेम करने योग्य हैं, बाकी तो सिर्फ आपको केवल गुलाम बनाना चाहती हैं। सुनो, तुम ना मेरा विश्वास हो, मेरी आखिरी उम्मीद नहीं। मेरा क्या, मैं तो तुमसे बस इतना ही बोलती हूँ, अगर तुम मेरे बगैर खुश हो तो ऊपर वाला तुम्हें मेरी भी खुशियां दे दे। मैं वो इंसान नहीं जो तुम मुझे समझ रहे हो, मैं ना मुश्किल सवाल जैसी हूँ, मुझे हर इंसान छोड़ ही देगा। कभी भी किसी भी इंसान को अहंकार में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि जब अहंकार उतरता है तब तक आप न जाने कितने लोगों की नजरों से उतर जाते हैं। मैं झूठ तो नहीं बोलूंगी, हाँ, मैंने देखे ऐसे इंसान जो अपनी खुशी के लिए लोगों का दिल दुखाते हैं। आप घमंडी कहलाए जाओगे, आप में बहुत स्वार्थ है, आप स्वार्थी हो, ये बात आपको बार बार सुनने को मिलेगी। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा, जो रिश्ते टूट जाते हैं और इस टूटने से आपके दिल में कुछ भी नहीं बचता है, आप पूरे तरीके से ही खुद को खो देते हैं, उस रिश्ते को एक वक्त के बाद कभी भी स्वीकार नहीं करना चाहिए।
आप फिर रोओगे, आप फिर दुखी होगे। इस बार जो आप में खुद का कुछ बचा हुआ है वो सब कुछ खत्म हो जाएगा। आप खुद को खो दोगे हमेशा के लिए और फिर खुद को संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए अगर कोई आपको स्वार्थी बोलता है तो बोलने दीजिए। अगर कोई आपको ये कहता है कि आप घमंडी हो तो होने दीजिए। अगर कोई आपको ये कहता है कि आप दूसरों का दुख नहीं समझते हो तो जाने दीजिए। खुद को दुखी करने का प्रयास बिल्कुल भी मत कीजिए, कदापि नहीं। कहना तो बहुत कुछ चाहती हूँ तुमसे, पर कह नहीं पा रही हूँ। सच तो ये है कि तुम्हारे बिना जीना एक एक पल रह नहीं पा रही हूँ। कोशिश हर बार ही की है तुम्हें भुलाने की, पर एक पल भुला नहीं पा रही हूँ। देखना चाहती हूँ हर रात तुम्हारे सपने को, पर सच बताऊं मैं खुद को सुला नहीं पा रही हूँ। न जाने तुमने ये सितम क्यों दिया, मैं खुद को भुला नहीं पा रही। लाइफ में कभी भी किसी इंसान के लिए अपना करियर मत छोड़ना, ना ही प्यार, ना ही शादी, ना ही किसी भी रिश्ते के लिए, क्योंकि ये दुनिया पैसे की है, पैसे से ही चलती है। तो खुद को किसी के लिए कभी भी कुर्बान मत करना, किसी के भी आगे गिड़गिड़ाना मत, कभी भी नहीं। खुद का करियर खुद बनाना। मुझे आदत है लोगों को खुश करने की, मुझे आदत है लोगों से अच्छे से बातें करने की, मुझे आदत है उनके चेहरे पे स्माइल लाने की। लेकिन लोगों की क्या आदत है पता है? लोगों की आदत है एक दूसरे को नीचा दिखाने की, गालियां देने की, बदतमीजी करने की, डिसरिस्पेक्ट करने की, एक दूसरे की भावनाओं का मजाक बनाने की। लोगों को आदत है। मैं अपनी आदत नहीं बदल सकती, वो अपनी आदत नहीं बदल सकते हैं। और आखिरकार अंत में मैं अपने रास्ते और वो अपने रास्ते। न वो मुझसे कुछ सीख पाए, न मैं उनसे। न वो मेरी तरह बन पाए, न मैं उनकी तरह बुरी। तुम्हारे जाने के बाद सब कुछ बदल गया। मैं अब वो इंसान नहीं रही जो तुम्हारे साथ हुआ करती थी। बहुत कुछ बदल गया है। बहुत खोई खोई रहती हूँ, बहुत मायूस रहने लगी हूँ आजकल। कितने ही दफे तुम्हें याद करते करते बहुत बार रोती हूँ। रातों को अक्सर नींद नहीं आती है। तुम्हें पता है, कभी कभी गैस पर रोटियां सेकते सेकते मैं कब तुम्हारी यादें सेकने लगती हूँ मुझे खबर ही नहीं होती। और अचानक से तुम्हारी याद की आंच में मैं अपना हाथ जला देती हूँ और फिर मुझे एहसास होता है कि मैं क्या कर रही हूँ, क्यों कर रही हूँ। वो तो मेरा है ही नहीं, वो तो इधर है ही नहीं जिसे मैं याद कर रही हूँ, जिसे मैं आज तक भुला नहीं पा रही हूँ। तुम्हारे जाने के बाद सब कुछ बदल गया है। वास्तविक प्रेम एक ही बार होता है जो ठहर जाता है, हृदय में विश्वास बनकर, प्रतीक्षा बनकर, किसी की याद बनकर, एक भावना बनकर, जो कभी भी किसी से भी नहीं कहा जा सकता है। बाकी जो कुछ बचता है वो तो बस छल, कपट, धोखाधड़ी, एक दूसरे को नीचा दिखाने की चाहत, आकर्षण, मोह, यही मात्र बचता है। वास्तविक प्रेम में कोई मिलावट नहीं होती है, इसलिए वो एक ही बार होता है। उसके बाद जो कुछ भी होता है वो सिर्फ एक सोच होती है, वो सिर्फ एक भावना होती है जिसमें छल, कपट, गुस्सा, नाराजगी, नफरत, ये सारी चीजें आती हैं।